So Arvind Abhijeet is going to organize one giveaway. So ये गिफ्ट जीतने के लिए आपको क्या करना है, इंस्टाग्राम में अमेजिंग से जो कलेक्शन है वहाँ पे लाइक करना है और फॉलो करना है, उसका स्क्रीनशॉट मुझे वहीं डीएम करना है और जो लकी विनर टॉप 5 रहेंगे उनको ये वाले इयररिंग्स गिफ्ट में मिलेंगे. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Hey guys, welcome to Art with Abhijeet. तो आज मैंने बनाया है अमेजिंग से घुंघरू वाले पैरेट इयररिंग्स. काफ़ी यूनिक है जो घर बैठे बना सकते हैं वेस्ट स्टूडियो से. सो लेट्स स्टार्ट द मेकिंग. इंस्टाग्राम में अमेजिंग से कलेक्शन है, वहाँ भी जाके फॉलो कीजिए और जल्दी से कमेंट करके बताओ कि ये वीडियो कैसी है.
अमेजिंग से कलेक्शन है, वहाँ भी जाके फॉलो कीजिए और जल्दी से कमेंट करके बताओ कि ये वीडियो कैसी है।